रेलवेज बेच दो, भारत पेट्रोलियम बेच दो, शिपिंग कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया, बेच दो, कंटेनर कॉर्पोरेशन, बेच दो, एयर इंडिया, बेच दो, LIC, बेच दो। ये नरेंद्र मोदी सरकार है, सरकार को बेच दो, भारत को बेच दो। वो बेच रहे हैं भारत को, खामोश मैं कैसे हो जाऊं? मैंने इस सज्जन को क्या तकलीफ है भाई? मैं देश नहीं बिकने, क्या तकलीफ है इनको? सौगंध मुझे इस मिट्टी की, मैं देश नहीं मिटने दूंगा। मित्रों, मैं बचपन में